ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਬਲੌਗਰ ਰਿਤਿਕਾ ਸ਼ਰਮਾ ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਆ ਖੀਰ ਦੀ ਰੈਸਪੀ। ਨਮਕੀਨ ਸੇਮੀਆਂ ਅਤੇ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਾਈ ਸੀ ਮੈਂ, ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਆਪਣਾ ਦਿਨ ਦਾ ਜੋ ਵੀ ਰੂਟੀਨ ਸੀਗਾ, ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਕੰਮ ਜੇ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਉਹ ਵਾਲਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਖੀਰ ਬਹੁਤ ਟੇਸਟੀ ਬਣੀ ਸੀ, ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਵੀ ਟੇਸਟੀ ਬਣੀ ਸੀ ਅਤੇ ਨਮਕੀਨ ਸੇਮੀਆਂ ਵੀ। ਖੀਰ ਦਾ ਕਲਰ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਮੈਂ ਕੇਸਰ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਿਨਾਂ ਕੇਸਰ ਤੋਂ ਕਲਰ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੀ ਪਾਇਆ ਕਲਰ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਇਹ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਆ, ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ ਕਲਰ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਰੈਸਪੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ, ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ, ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ। ਸਵੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਭੇਜਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਸੂਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਟਰਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖਤਾ ਸੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਸਤੇ। ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਟ ਪ੍ਰੈਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਰਪਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲੀ, ਉਹਦੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਬਸ ਇਹ ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਸੀ। ਦੁਪਹਿਰ ਹੋ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਨਮਕੀਨ ਸੇਮੀਆਂ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਪਿਆਜ਼ ਔਰ ਟਮਾਟਰ ਕੱਟ ਲਏ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਣਾਈਆਂ ਸੀ ਮੈਂ, ਫਿਰ ਵੀ ਟੇਸਟੀ ਬਹੁਤ ਬਣੀਆਂ ਸੀ। ਉੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸਬਜ਼ੀ ਵਗੈਰਾ ਪਾ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਕੜਾਹੀ 'ਚ ਮੈਂ ਤੇਲ ਪਾ ਲਿਆ ਏ, ਮੈਂ ਸਰ੍ਹੋਂ ਦੇ ਤੇਲ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਜੀਰਾ ਪਾ ਲਿਆ ਏ, ਹਿੰਗ ਪਾ ਲਈ ਹੈ, ਪਿਆਜ਼ ਔਰ ਮਿਰਚ, ਮਿਰਚ ਦਾ ਕਲਰ ਲਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਪਾਈ ਹੈ ਮੈਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਾਈ ਕਰ ਲੈਣਾ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਨੂੰ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਪਿਆਜ਼ ਢੱਕ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਣੇ ਆ। ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਮੈਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਰੱਖਤਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਪਿਆਜ਼ ਦੇਖੀ ਜਾਣੇ ਆ। ਲਾਲ ਮਿਰਚ ਪਾਈ ਮੈਂ ਸਵਾਦ ਅਨੁਸਾਰ, ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਨਮਕ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਹਲਦੀ ਪਾਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੀ, ਕਸੂਰੀ ਮੇਥੀ ਪਾਈ ਹੈ। ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਟਮਾਟਰ ਪਾਤੇ ਆ ਮੈਂ, ਕਲਰ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਗੀ ਮਿਰਚ ਵੀ ਪਾਈ ਆ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਢੱਕ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਦੇਖੀ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ ਪਾਣੀ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਪਾਊਂਗੀ ਤਾਂ ਕਿ ਟਮਾਟਰ ਜਲਦੀ ਗਲ ਜਾਣ, ਜਲਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਟਮਾਟਰ। ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਢੱਕ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਟਮਾਟਰ ਕਿੰਨਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ, ਇੱਕਦਮ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਟਮਾਟਰ। ਐਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਾਲੇ ਨੂੰ ਪਕਾ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਾਉਣ ਲੱਗੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵੀਆਂ, ਇਹ ਮਿੱਠੀਆਂ ਵੀ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੀ ਰੈਸਪੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਮਿੱਠੀਆਂ ਸੇਵੀਆਂ ਦੀ ਵੀ। ਇਹ ਰੋਸਟਡ ਨੇ, ਜੇ ਨਾ ਰੋਸਟਡ ਹੋਣ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਿਓ ਤੇਲ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਾਈ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਐਵੇਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ। ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿੰਪਲ ਬਣਾਓ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣ। ਪਾਣੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਾ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੇਵੀ ਜੀ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਗ੍ਰੇਵੀ ਵਾਲਾ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਨੋਰਮਲ ਜਿਹਾ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਬਸ, ਗ੍ਰੇਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੇ ਪਾਣੀ ਕਈ ਵਾਰ ਘੱਟ ਰਹੇ ਤਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਢੱਕਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਹੋਰ ਪਕਾਉਣਾ ਹੈ।
चेक करके देख रही हूँ, थोड़ी देर होर पकने, उस तो बाद अपनी नमकीन सेवियाँ तैयार हो जानिया ने। फिर दोबारा ढक दो गैस, जमी मीडियम रखनी है, थोड़ी थोड़ी देर बाद चेक करी जाओ। कसूरी मेथी मैं थोड़ी होर पाती है वधिया खुशबू आने वास्ते, थोड़ी देर पकाना है इनू, बस फिर इन्होंने तैयार हो जाना खाण वास्ते। देखो नमकीन सेवियाँ अपनी बन गई ने। वैसे मैंने ये सिंपल पसंद नहीं गया, पर फिर भी बहुत टेस्टी बनिया सी। देखो सेवियाँ अपनी बन के तैयार हो गया खाण वास्ते। सोचा सी सेवियाँ बनाने तो बाद खाने तो बाद जाके मैं कणक साफ करूँगी, बस फिर मैनू टाइम नहीं लग गया, मैं होर काम पै गया सी, ता करके फिर मैं से वो करियो नहीं हैगी कणक साफ। देखती हूँ कदों टाइम लगता, रोज़ कोई ना कोई काम निकल आता। सेवियाँ बन के अपनी तैयार हो गई, मैं नाल नाल बच्चों को प्लेट च पा के दे देनी है गर्म गर्म। सत श्री अकाल, नमकीन सेवियां अपनी बन गई ने, मैं बिल्कुल थोड़ी ले गई, मैं ले भी ज्यादा गई ने, तुसी भी खा लो। देखो वैसे मैं तो सब्जियां न्यूट्री ते फलियां वगैरह पा के वह बना हूँ, मटर ये बच्चों को वधिया लगते हैं सिंपल, इस करके मैं उन्होंने वास्ते बनाती हूँ। मैं तो वैसे शौके तौर पर खानिया ने, बच्चे ले सेवियां लेके नीचे चल गया टीवी देखना, बस मैं भी ये खा के नीचे जाऊँगी, तुहानू भी नाल लेके जाऊँगी। अज असी करांगे पीना, मौसम थोड़ा पहला बारिश हो रही थी ते हुण फिर धुप निकले, दिखाऊ एक मिनट मैं तुहानू भी दिखाऊँ। पहले मैं सेवियां खा लवा, फिर बाद चल दिया नीचे एक कप चाह पी के सेवियां खाने तो बाद। चाह मेरी बन गई, हुण मैं चाह पीनी है, चाह पीन तो बाद फिर हुण मैं चाह पीन लगी हाँ। तो नाल जड़े भी मेरी वीडियो च मैसेज आए हुए आ वो देखती पई हाँ। हुण लगियां मैं खीर की तैयारी करना, 1.5 किलो दुध सीगा, किलो मैं ये पतीले च रख लिया, 1.5 किलो दुध की मलाई बिचिया दुध दे, ते 1/2 किलो मैं साइड ते रख लिया। एक कोली चावलों की लई आ मैं बासमती का टोटा धो के चंगी तरह, हुण मैं खीर च पा देने दुध च। अज शर्मा जी का बर्त आ, नमकीन उन्होंने खाना नहीं है, तो मैं दूसरे गैस ते रख देनी खीर। लगियां मैं तैयार करना प्याजा की सब्जी, जीरा पाता मैं, हिंग पा देनी थोड़ी जी, और ज़्यादा कुछ नहीं पाना, प्याज थोड़े जे फ्राई करके वो नमक मिर्च हल्दी गरम मसाला बस यही सारा कुछ पा देना है। वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर, वीडियो बहुत बड़ी हो रही सी, बस यही कुछ पाया सी और मैं कुछ नहीं पाया, तो एंड च थोड़ी जी कसूरी मेथी पाई है बस। खीर मैं दूसरे गैस ते रखती आ, दुध दे विच चावल पा के चंगी तरह मिक्स करके, हुण मैं छोटी इलायची लैन लगी हाँ, छिलका मैं उतारता, कले बीज दाने होंदे आ जिहड़े वो वाले पाउण लगी हाँ, ते सौंफ दा पाउडर पाउण लगी हाँ, नाल नाल खीर चैक करी जानी आ। गैस दा फ्लेम मीडियम रखना, खीर गाढ़ी हो रही आ, हुण मैं जिहड़ा दुध कढ़िया सी उह ते उहदे विच होर 1/2 किलो सीगा, 1/2 किलो तो ज़्यादा होर दुध पाता मैं इहदे विच। प्याजे की सब्जी बन के अपनी तैयार हो गई है, हुण इहदे विच मैं कसूरी मेथी पाती आ, दूसरी साइड खीर चैक करी जानी है।
कसूरी मेथी पाने तो बाद थोड़ी क देर में बस होर सब्जी फ्राई करनी है, उस तो बाद सब्जी बन के अपनी तैयार हो जानी है। फिर खीर में इधर वाले गैस पर रख लेनी है तो प्याजा की सब्जी साइड पर रख देनी है, चेंज कर देना गैस, सब्जी अपनी बन के तैयार होगी। खीर भी अद्धी बन गई अपनी, बस हूँ फिर खीर गाढ़ी हो गई। और दुध पाया मैं ये थोड़ा थोड़ा दुध पाया मैं जिन्ना लोड है उन्नी, 2.5 किलो के करीब दुध पै गया सी एक कौली दे विच, कौली कह लो कटोरी कह लो। तो कड़छी के नाल जद ये जेडे चावल आना इन्हों हल्का हल्का प्रेस करी जाना भी चावल थोड़े घुलमे जे हो जाए, जमी आटा जा नहीं बनाना है बिल्कुल हल्के हाथ ना। हुण मैं लैन लगी हाँ शक्कर और चीनी, शक्कर शुगर वास्ते भी वधिया हुंदी है, जिन्हां शुगर आ इस घट मिठा हुंदा ते खीर नू कलर देण वास्ते भी वधिया हुंदी है, मैं दोनों मिक्स करके पा दिंदी हाँ। इहदे विच मैं केसर नहीं पाया हैगा, सिर्फ यही पाया सी ते खीर दा कलर देखो किन्ना प्यारा आया सी। ड्राई फ्रूट तुसी अपनी पसंद दे लेने जिहड़े तुहानू पसंद आ। मिठा और ड्राई फ्रूट पाने तो बाद फिर घट तो घट 10 मिनट खीर होर पकानी है मीडियम सेक पर, गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम होवे, नाल नाल हिलाई जानी है, जिहड़ी साइडां ते लग जांदी है पतीले दे वह भी नाल नाल हिलाई जानी है। खीर का कलर देखो वाइट दिस रहा ना थोड़ी देर जो असं इनू रख देंगे ठंडी होने वास्ते, हुण देखो खीर दे विच चावल नहीं दिसदे, बिल्कुल बरीक बरीक कणी दी हुंदी है, बरीक चावल वह तुहानू दिसणगे, मोटे वाले चावल नहीं दिसणगे। मैं नेड़े तो दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, देखो खीर कितनी वधिया बनी है, थोड़ी देर मैं इनू रख देना, उस तो बाद देखो इहदा कलर किदां चेंज हुंदा। खीर बहुत टेस्टी बनी सी, देखो खीर का कलर किदां चेंज हो गया, लगता है ना भी जिदा केसर पाया होवे विच, नाले खीर गाढ़ी होगी, इसलिए मैं पहला थोड़ी पतली चीज़ रख रही हूँ कोई भी आ। खीर का टेस्ट बहुत वधिया सी, जिदा खोए का टेस्ट हुंदा है ना मावे का वो वाला टेस्ट सीगा। देखो तुसी भी यह रेसिपी तैयार करके देखियो, बना के देखियो तो मैं दस्यो भी तुहानू किदां दी लगी। प्याजा की सब्जी का कलर देखो किन्ना वधिया है, ये मैं कोई खास मसाले नहीं पाए, बस वही पाया सी जो मैं तुहानू दस्या है, नमक मिर्च हल्दी गरम मसाला हिंग जीरा बस। जे तुहानू मेरी वीडियो वधिया लगी लाइक शेयर सबसक्राइब जरूर कर लियो, खुश रहो अपना ते अपने परिवार का ख्याल रखो, मिलती हाँ फिर आने वाली वीडियो च, तद तक लई बाय बाय।